हेलो एवरीवन। आज हम आरआरबी एनटीपीसी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर 54 तक किया था। टुडे वी विल कंटिन्यू फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 55। सो लेट्स स्टार्ट। ओके, क्वेश्चन नंबर 55। साइन एक्स इज इक्वल्स टू 4/5, देन कॉसेक एक्स प्लस कॉट एक्स। आपको कॉसेक एक्स प्लस कॉट एक्स की वैल्यू पता करनी है। साइन एक्स का रेसिप्रोकल होता है वन अपॉन कॉसेक एक्स, दैट इज जस्ट रिवर्स। तो यहाँ से हम साइन के हेल्प से हम कॉसेक की वैल्यू पता कर लेंगे। कॉसेक एक्स इज इक्वल्स टू 5/4। ओके, यहाँ से हमें कॉसेक की वैल्यू मिल गई। अब हमें कॉट की वैल्यू पता करनी है। तो आपको फॉर्मूला पता है, कॉट स्क्वायर एक्स इज इक्वल्स टू कॉसेक स्क्वायर एक्स -1। ठीक है, तो यहाँ पे कॉट की वैल्यू क्या हो जाएगी? कॉट इज इक्वल्स टू अंडर रूट कॉसेक स्क्वायर एक्स -1। कॉसेक स्क्वायर एक्स की वैल्यू हमने ऑलरेडी फाइंड आउट कर लिया, दैट इज 5/4। सो 5/4 का होल स्क्वायर -1, दिस इज ऑल अंडर रूट। 5 का स्क्वायर होता है 25, 4 का 16 -1। यहाँ पे एलसीएम फाइंड आउट करेंगे। सो 25 माइनस 16/16, यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी? अंडर रूट 9/16। ओके, और आपको पता है 9 इज अ स्क्वायर ऑफ 3 एंड 16 इज अ स्क्वायर ऑफ 4। तो हमारे पास वैल्यू आ गई कॉट की 3/4। अब हमारे पास कॉसेक की वैल्यू और कॉट की वैल्यू दोनों आ चुकी है। तो सिंपली हमें क्वेश्चन में पुट कर देना है और उन्हें ऐड कर देना है। कॉसेक एक्स प्लस कॉट एक्स, कॉसेक की वैल्यू 5/4 और कॉट की वैल्यू 3/4। नाउ सिंपली 5 + 3 8/4, that means 4 1s are 4, 4 2s are 8. 2 is your answer. Clear? Now let's move to the next question. Question number 56. In which Indian state is Nanda Devi Peak located? So you can see the answer, that is Uttarakhand. Okay. What more you know about Nanda Devi? Nanda Devi is the second highest mountain in India. Second highest mountain in India. Okay, now let's move to 57. Find the similarity among the following. These are the names given: मकर संक्रांति, पोंगल, लोहरी एंड बैसाखी। तो यहाँ पे पता करना है कि इनमें क्या सिमिलैरिटी है। ऑल आर फेस्टिवल ऑफ नॉर्थ इंडिया? नो। देन इट इज सेइंग ऑल आर द नेम्स ऑफ हार्वेस्ट फेस्टिवल। हार्वेस्ट फेस्टिवल क्या होता है? हार्वेस्ट फेस्टिवल मीन्स जब हम क्रॉप्स को हार्वेस्ट करते हैं, जब उनको काटने का समय आता है, सो दैट इज अ टाइम कॉल्ड हार्वेस्ट फेस्टिवल. ओके, so these are the different festivals celebrated at different places. Okay, Makar Sankranti, that is a festival in reverence to deity Surya. Okay, and what about Pongal? Pongal is celebrated in Tamil Nadu. ये कहाँ पे सेलिब्रेट होता है? तमिलनाडु में. ठीक है, इसमें प्रॉपर 4-day हार्वेस्ट फेस्टिवल चलता है. व्हाट अबाउट लोहरी? लोहरी सेलिब्रेटेड इन पंजाब, ये पंजाब में मनाया जाता है. एंड देन नेक्स्ट इज योर बैसाखी, दैट इज बीइंग सेलिब्रेटेड देयर इन पंजाब. लोहरी इज ऑल्सो नोन एज फोक फेस्टिवल ऑफ पंजाब. ठीक है, सो दीज ऑल आर द हार्वेस्ट फेस्टिवल. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58. What is 15% of 34? 15% means 15/100 into 34. इसे कैलकुलेट करना है आपको. 5 3s are 15, 5 2s are 10, 2 1s are 2, 2 7s are 14, 2 10s are
बस आप इसे मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पे 10 है मीन्स 1 डेसिमल प्लेस, सो 3 7 jar 21, 3 1 jar 3 4 5 5.1, that's your answer. Okay, question number 59. A liquid drop contracts because of the attraction of its particles and occupies the smallest possible area. This phenomenon is known as surface tension. इस phenomenon को क्या बोलते हैं? Surface tension. Question 60. As envisaged in the Constitution of India with respect to the Supreme Court, Number of Judges Amendment Act 2008, 11 of 2009, there shall be a Supreme Court of India consisting of a Chief Justice of India and not more than dash other judges. यहाँ पे आपको बताना है. तो ये बहुत सारे अमेंडमेंट्स के साथ हर साल चेंज होता है जस्ट बिकॉज ऑफ द वर्कलोड ऑफ फॉर द जजेस. सो अकॉर्डिंगली द नंबर ऑल्सो चेंजेस. अभी प्रेजेंट का आप याद रखेंगे, दैट इज 33. प्रेजेंटली वी हैव नॉट मोर देन 33 अदर जजेस. ओके, प्रेजेंटली. ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो उसके बेसिस पे दिस इज 30, बट आई एम टेलिंग यू द प्रेजेंट डेटा 33. यहाँ पे ये वर्ड है एनविसेस्ड. द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड मीन्स यू आर डूइंग द इमेजिनेशन ऑफ द फ्यूचर. आप फ्यूचर को नज़र में रखते हुए एक इमेजिन कर रहे हो कि व्हाट इट कैन बी. सो अकॉर्डिंगली यू आर पुटिंग द थिंग्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन. नाउ क्वेश्चन नंबर 61. If the sign plus and divide are the numbers, and the numbers 2 and 4 are interchanged, which one of the following 4 equations would be correct? Okay, so we have to change plus and divide and 2 and 4. So suppose here, let's take example of, we will check every option. Whatever the options are given, let's check it fast. As I've told you for the last questions, whenever such question come, we have to work on divide first. तो डिवाइड अगर यहाँ पे प्लस हो जाता है एंड दिस इज बिकमिंग 2 and 4 एंड दिस बिकम्स डिवाइड 3, so you know 4 cannot be divided by 3, so the answer is definitely going to come in a decimal. तो ये तो आंसर होगा ही नहीं. Same here, it is plus, it will become divide. This is 4 2 plus 3, so 4 divided by 2 2 2 plus 3 5, तो ये तो है ही नहीं आंसर. यहाँ पे भी वही होगा 2 4, यहाँ पे डिवाइड, यहाँ पे प्लस 6. तो यहाँ पे 2 को जब हम 4 से डिवाइड करेंगे इट विल कम इन फ्रैक्शन 1/2. फिर हम जब इसे ऐड करेंगे 1/2 plus 6, so what you are going to get 13/2. so that is not going to come 1.5, so this option is also cancelled. So you are left with the last, so obviously this is going to be your answer. Now let's come to 62. 62 is, which of the following countries launched the world's most powerful geospy satellite, the Gaofen 4? So that was launched by China. Next question, 63. With which IIT did the Indian Railways sign a memorandum of understanding in December 2015? So that was for setting up the Center for Railways Center Research. So that was IIT Madras. That is based on current affair of the previous year question paper. Okay, so that was IIT Madras that time. Next question, which of the following is the religious text of the Jews? Question number 64. So that was Torah. इसे Jewish written law भी कहते हैं. ठीक है, this is also known as Jewish written law. Okay, it consists of the 5 books of the Hebrew Bible, known more commonly to non-Jews as the Old Testament. Okay, तो आपको बस इतना याद रखना है that religious text of the Jews, that was Torah, और उसे हम Jewish written laws भी कहते हैं. Now next question number 65. India's multi-application solar telescope
फुल फॉर्म है MAST का, ये भी याद कर सकते हैं, दैट्स इम्पॉर्टेंट. Was operationalized at the Dash Solar Observatory. It was at the Udaipur place. Okay. Next, question number 66. These are based on reasoning. In a certain language, KINDLE, this word is coded as ELDNIK. So, how is fashion coded? It is asking how you are going to code fashion on the basis of this. So let's see first what relationship is being said. You can see the last two is here. Yes. And then you can find D and, sorry, here I missed I. Okay. ND is here. Fine. What about KI? It is being reversed here. IK. You can now understand क्या हुआ है. यहाँ पे जो लास्ट में दो LE हैं उनको यहाँ पे रिवर्स करके लिखा हुआ है EL. यहाँ पे स्टार्टिंग में जो KI है यहाँ पे रिवर्स है IK. तो उसको देखते हुए अगर हम इसे बनाएं, यहाँ पे ON है तो यहाँ पे हो जाएगा उसका रिवर्स NO. यहाँ पे FA तो यहाँ पे लास्ट में हो जाएगा AF. ठीक है. नाउ in the middle we can see it is ND, so it has got reversed. Now यहाँ पे हमें मिड टर्म फाइंड आउट करना, तो हम इस इतने इंफॉर्मेशन के बेसिस पे पहले एलिमिनेट कर लेंगे. तो वी कैन सी पहला ऑप्शन एंड लास्ट ऑप्शन NOAF है, ये दोनों ऑप्शन कैंसिल हो गए. नाउ हेयर इट इज IHS, हेयर इट इज ISH. तो यहाँ पे दोनों में देख के ये पता चल रहा है कि जो ये वाला ऑप्शन है दैट इज रिवर्सिंग द थ्री अल्फाबेट्स. यहाँ पे थ्री अल्फाबेट्स को रिवर्स कर दे रहा है IHS because it is not in a pair. So that is your answer. Clear? Next, product of two number is 3026 and their LCM is 89. So you have to find out their HCF. आपको ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए. दैट HCF into LCM is equals to product of two number. Product of two number. So in the question, LCM is given and product of two number is given. We have to calculate HCF only. So HCF will be here. ये यहीं रहेगा. Product of two number क्या दिया हुआ है 3026 upon LCM क्या दिया हुआ है 89. Now let's solve it. इसको कट करेंगे. So it will go 34 times. Okay. So your answer is 34. Choose the odd one from the following. When you'll read the options elephant, eagle, leopard and bat, तो आप देख सकते हैं elephant, leopard और bat, these all belongs to mammals. ये सब mammal है. और eagle एक bird है. Okay, so that belongs to aves. Fine. Now next, question number 72. Mr. Rajesh buys a toy for rupees 27.50 and sells it for 28.60. So gain percent पता करना है. तो gain percent means profit percent. Profit percent का फॉर्मूला क्या होता है? Profit percent is equals to profit upon CP into 100. तो हमारा प्रॉफिट कैसे निकलेगा? सेलिंग प्राइस माइनस कॉस्ट प्राइस. सेलिंग प्राइस दिया है 28.60, उसमें से हम कॉस्ट प्राइस को माइनस कर देंगे 27.50. हमारे पास वैल्यू आ जाएगी. सब्ट्रैक्टेड यू विल गेट हियर 1.1. ठीक है. नाउ इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे. प्रॉफिट की जगह 1.1, CP दिया हुआ है 27.5 into 100. अब इसे सॉल्व करना है. 1100 upon 275, ये हमारे पास कंप्लीट वैल्यू है. इट विल बी कट 4 times, so the answer is 4%. I hope it is clear. Now next question. Question number 73. What will be the next set of numbers in the series? तो आप सेट देखेंगे 2 3 3 5 5 7 7 11 11 13. ये सारे जो नंबर आपको दिख रहे हैं these are all
प्राइम नंबर्स, तो जो सेट है वो प्राइम नंबर्स का ही है। सो और ध्यान से देखेंगे तो इट इज़ फॉर्मिंग अ पेयर ऑफ कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर्स। 2 के बाद 3 आता है तो इन्होंने 3 रखा है, 3 के बाद 5, 5 के बाद 7, प्राइम नंबर्स की बात हो रही है। तो 11, 13 एंड द लास्ट वन इज कॉन्टिन्यूअस। सो यहाँ पे 13 आ गया, 13 के बाद कौन सा प्राइम नंबर आता है? 17। सो दैट इज आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। अभिनव भारत सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरीज वॉज ऑर्गेनाइज्ड बाय विनायक सावरकर। ये स्टैटिक काइंड ऑफ क्वेश्चन है तो इसे याद होना चाहिए। सो इट वॉज सेटअप बाय विनायक सावरकर। ओके, अभिनव भारत सोसाइटी को हम यंग इंडिया सोसाइटी भी कहते थे। अभिनव भारत सोसाइटी वॉज ऑल्सो नोन एज यंग इंडिया सोसाइटी। ठीक है, नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 75, रीअरेंज द लेटर सो दैट वी कैन गेट द कैपिटल। तो अगर इन लेटर्स को देखेंगे सो इट कैन बी मेड एज KABUL, काबुल। काबुल इज द कैपिटल ऑफ अफगानिस्तान। Okay, next question 76. Hima takes a total of 9 hours 55 minutes to walk a certain distance and then cycling back to the same place from where she had started. तो ये वॉक और साइकिलिंग दोनों को मिलाकर बना है। ठीक है, वॉक एंड साइकिलिंग दोनों के टाइम को ऐड करके इतना टाइम बन रहा है हेमा का। सो शी कुड वॉक बोथ वेज इन 12 आवर 30 मिनट्स। और वो दोनों तरफ जब सिर्फ वॉक कर रही है तो शी इज टेकिंग ओनली 12 आवर 30 minutes both the ways. The time she will take to cycle both ways is, तो अगर वो दोनों तरफ साइकिल से आ रही है तो कितना टाइम लगेगा? तो पहले तो हमें ये पता है दैट शी कुड वॉक बोथ वेज इन 12 आवर 30 मिनट्स। तो हम एक फर्स्ट वे का वैल्यू निकालेंगे। फर्स्ट वे वॉक का हम फर्स्ट वे का हम वैल्यू निकालेंगे। सो दैट इज 12 आवर 30 मिनट। 12 आवर 30 मिनट को हम 12.5 लिख सकते हैं डिवाइडेड बाई 2, क्योंकि ये दोनों तरफ का वैल्यू है। 2 से डिवाइड करेंगे वी विल गेट 6 आवर 15 मिनट। ठीक है, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 6 आवर 15 मिनट, वन वे वॉक की वैल्यू, वन वे वॉक। अब हमारे पास जो पहली डेटा दी हुई थी 9 आवर 55 मिनट, इसमें वॉक एंड साइकिलिंग दोनों है। तो अगर हम इसमें से वॉक को माइनस कर दें तो हमें साइकिलिंग की वैल्यू पता चल जाएगी। तो अगर हम साइकिलिंग की वैल्यू जानना चाहते हैं, वन वे साइकिलिंग की वैल्यू, सो सिंपली 9 आवर 55 मिनट से हम माइनस कर देंगे 6 आवर 15 मिनट। ओके, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 3 आवर 40 मिनट्स। क्लियर? 3 आवर 40 मिनट इज अ टाइम टेकन फॉर साइकिलिंग वन वे। एंड नाउ हमें पता करना है टाइम शी विल टेक टू साइकिल बोथ वेज। दोनों तरफ से उसको कितना टाइम लगेगा? तो सिंपली मल्टीप्लाई इट बाय 2। ये वन वे साइकिलिंग की वैल्यू है, 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे विल गेट 6 आवर 80 मिनट। और उसको कन्वर्ट करेंगे प्रॉपर टाइमिंग में तो ये ब्रेक कर लेंगे 60 मिनट प्लस 20 मिनट। तो 60 मिनट विल बी कन्वर्टेड इनटू 1 आवर। 6 आवर प्लस 1 आवर दैट इज 7 आवर 20 मिनट एंड दैट इज योर आंसर, 6 आवर 20 मिनट। ओके, नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। Question number 77. Type of a file in a computer can be identified by file extension. ठीक है, फाइल एक्सटेंशन की हेल्प से हम टाइप ऑफ फाइल आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 78. The Ajanta cave painting are a testimony to the golden age of Buddhism. Okay, that was for Buddhism in India. Question number 79. GUI stands for Graphical User Interface. Important. ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक है, इसको प्रिपेयर करेंगे। ओके, GUI stands for Graphical User Interface. Question number 80. All rational numbers are real numbers. ओके, सारे के सारे जो रेशनल नंबर्स होते हैं वो रियल नंबर्स होते हैं। रियल नंबर कंसिस्ट ऑफ ऑल रेशनल नंबर्स एंड इरेशनल नंबर्स।